सो हेलो गाइज, वेलकम बैक माय यूट्यूब चैनल। सो गाइज, आज की वीडियो में बेसिकली बात करने वाला हूँ Realme Narzo 90 5G डिवाइस के बारे में। इसमें आपको बताएंगे कि आप इसमें साउंड प्रॉब्लम को सॉल्व कैसे करेंगे। अगर आप चाहते हैं कि आप इस मोबाइल में साउंड प्रॉब्लम्स को सॉल्व करना, तो आप एकदम सिंपली तरीके से कर सकते हैं। सो गाइज, यहाँ पर साउंड प्रॉब्लम्स का मतलब होता है कि आपके मोबाइल पर किसी से बात कर रहे हैं या कोई सॉन्ग सुन रहे हैं, तो आपके यहाँ पर जो है उसका जो आवाज़ रहता है वो अच्छे से क्लियर नहीं आता है। बट आप इस प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं, अपने हिसाब से उसको जो है एडजस्ट कर सकते हैं कि साउंड को कैसे रखना है। तो सेटिंग्स करने के लिए हमें मोबाइल के सेटिंग में आना होगा। सेटिंग में आएंगे तो आपके सामने इस तरीके का इंटरफेस आ जाएगा। आपको थोड़ा सा स्क्रॉल करना है तो आपको यहाँ पर साउंड्स एंड वाइब्रेशन का एक ऑप्शन मिलेगा, यहाँ पे देख सकते हैं। आपको इस पर क्लिक कर लेना है। क्लिक करने के बाद आपको फिर से थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल करना है। यहाँ पर क्लिक करते हैं तो आपको यहाँ पर साउंड इफेक्ट सेटिंग्स एक ऑप्शन मिलेगा, देख सकते हैं। यहाँ पर आपको यहाँ पर साउंड इफेक्ट सेटिंग्स वाले ऑप्शन पर क्लिक कर लेना है। क्लिक करने के बाद आपके सामने इस तरीके का इंटरफेस आ जाएगा। नीचे आपको मिलता है साउंड इफेक्ट्स का एक ऑप्शन, आपको उस पर क्लिक कर लेना है। क्लिक करते हैं तो आपको यहाँ पर ऊपर मिलेगा और रियलिटी मिलेगा एंड यहाँ पर नीचे ओरिजिनल मिलेगा। तो आपको यहाँ पर जो है और रियलिटी वाले ऑप्शन पे क्लिक कर लेना है। और रियलिटी वाले ऑप्शन पे क्लिक करते हैं तो आपके सामने यहाँ पर इस तरीके का इंटरफेस आ जाएगा। यहाँ पर देख सकते हैं आपको यहाँ पर स्मार्ट मिलेगा एंड मूवी मिलेगा, गेमिंग मिलेगा, म्यूजिक मिलेगा। अब आपको जैसे म्यूजिक का जैसे कि आपको अब जैसा ही चाहिए आप यहाँ से अपने हिसाब से इसको एडजस्ट कर लीजिएगा। अगर आपको मूवी देखने वक्त में साउंड को यहाँ पर क्लियर चाहिए तो यहाँ से कर सकते हैं। गेमिंग के टाइम पे चाहिए तो यहाँ से भी कर सकते हैं एंड यहाँ पर जो है म्यूजिक पर भी कर सकते हैं। म्यूजिक क्लिक करने के बाद यहाँ पर क्लिक करते हैं तो आपको यहाँ पर जो है इसको आप अपने हिसाब से म्यूजिक को जो है यहाँ पर जो है अपने वॉल्यूम को यहाँ से कम या ज़्यादा कर सकते हैं कि कितना पे इसको रखना है। बट इसके करने के बाद अगर इसको आप रीसेट करना चाहते हैं पहले जैसा, तो आपको रीसेट वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देंगे तो आपका सेटिंग्स पहले वाला हो जाएगा। तो इस तरीके से आप इस मोबाइल में जो है साउंड प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं।